देखो सीधी तो चल रही है, अब अगर हम इसे घुमाने की कोशिश कर रहे थे, घूमेगी नहीं, घुमाना एक लीवर आप देख सकते हैं कि ये बस सीधी चल रही है, घूम नहीं रही है। भाई इतना आसान नहीं होता है यार, छोटी छोटी सी चीजें है ना, टाइम खाती है, बहुत मेहनत, बहुत रिसर्च।